दलीशा प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। दलीशा कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठा लीजिएगा। दलीशा बेबी आपका फ़ोन कब से बज रहा है लेकिन आप अपना फ़ोन नहीं उठा रही, प्लीज़ अपना फ़ोन उठा लें। दलीशा जी कोई आपके लिए परेशान हो रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठा लें। अस्सलाम वालेकुम दलीशा, कैसी हैं आप लोग। तो दलीशा कैसा लगा रिंगटोन पहले तो आप बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। अगर आप नए व्यूवर्स हैं, कोई और नाम है आपका तो जल्दी से बताइएगा, जिसका पहले मुझे कमेंट आएगा इंशाल्लाह उसके लिए जल्दी से जल्दी वीडियो को लेकर